चौधरी, छोड़ो उसे, कहीं नहीं भागेगी। इसने कितने पैसे दिए थे मुझे मारने के लिए? 1 करोड़। मैं 2 करोड़ देता हूं, मारो इसे। कहां से पैसे देगा ये? है क्या इसके पास? कल तक मेरे बाप के फेंके हुए टुकड़ों पर पल रहा था, आज मेरी मेहरबानी पर जी रहा है। कहां से लाएगा ये पैसे? मारो, मैं 3 करोड़ देता हूं, मारो इसे। चौधरी, इसकी वजह से मैंने अपना बचपन खोया। मेरी माँ की जो हालत है उसका जिम्मेदार ये है। मैं कभी जिंदगी में हंसा नहीं। मेरा बाप मर गया, मैं कभी रोया। मेरे बाप ने सही पहचाना था तुझे, पहचाना था तुझे मेरे बाप ने। मैं कभी अपने बाप को पहचान नहीं। कहां से देगा? इसे मारेगा, मुझे मारेगा, तहकीकात होगी, जेल जाएगा।